दोस्तों वीडियो पूरा लास्ट कर दीजिए। सरसों काटने का नया तरीका वीडियो ले जाके सरसों काटना होगा। गजब सरसों काटने वाला मस्त के साथ सरसों काटे वो भाई मालिक आ गया। आगे देखिए क्या होता है। तो भाई बंद कर दिया। कौन है बे? अबे सालो, मैंने तुम लोगों को पैसे सरसों काटने के दिए हैं, यहाँ पर गाना बजा के नाचने के दिए हैं। हम थिएटर घर पे ले जा रहा हूँ, चुपचाप काम कर लो। ओ भाई पीट दिया। ओ पैसा ही वापस कर दिया। बजाते हुए चल दिया। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक